सब खा गए। जब मैं इफ्तार की टेबल पे गई तो हाँ। सबसे पहले ख़त्म। लीजिए, ये काम हो गया आपके साथ। अच्छा आमिर भाई, मैंने आपसे ये कहना था कि आप प्लीज़ लाहौरी चरगी की जो है ना रेसिपी वो रिपीट कर दीजिए, क्योंकि कल मेरी मिस हो गई है। मैंने बिल्कुल एंड में जब टीवी ऑन किया तो वो फ्राई हो रहा था। अच्छा, मैं एक काम करूँगा ना, एक दिन और बना लेंगे वो, उसके लिए और फरमाइशें भी आई हैं वो। अच्छा, फिर उसको बाकायदा, क्योंकि थोड़ा सा हमें उसको स्टीम करना पड़ता है ना कुछ देर के लिए, तो यहाँ पर वक्त चूँकि नहीं होता, तो एक दिन ऐसा करेंगे, थोड़ा वक्त लेंगे इसमें ज़्यादा, और फिर उसका स्टीम का जो प्रोसेस है सारा वो भी आपको दिखाएंगे। अच्छा आमिर भाई, मुझे ये भी बताइएगा क्योंकि मेरे पास स्टीमर नहीं है, अगर मैं वैसे ही अगर स्टीम करना हो तो कैसे करेंगे? बहुत आसान तरीका होता है। आप एक गहरी पतीली लें, उसमें आप पानी डालें, ठीक है ना, और फिर वो पतीली ऐसी होनी चाहिए कि जिसके अंदर एक ऐसा ढकना आ जाए जो उस पानी के ऊपर यानी पतीली के अंदर थोड़ा सा फंस सा जाए। ये मैं आपको एक देसी तरीका बता रहा हूँ स्टीम करने का। और फिर आप उस पर रख दीजिए अपना कोई भी स्टीम करने वाली चीज़, और फिर उस पर एक और ढकना रख दीजिए उस पतीली का है, तो वो छोटा ढकना अंदर तो गिर जाएगा, लेकिन बड़ा ढकना फंसेगा, और जो उसका ढकना है वो उसके ऊपर आ जाएगा। ये बहुत देसी तरीका है, बहुत आसान तरीका है, ठीक है। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। नाज़रीन किराम, इसमें हमने तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे हमारी जो चिकन है, जो अब हमारी नहीं रहेगी, पतीली की हो जाएगी। ये डाली है हमने, और ये चिकन चली गई, ठीक है जी। चिकन जा चुकी है, और अब हम इसमें वो पिसा हुआ जो मसाला है वो डालेंगे। थोड़ा सा इसको ये अदरक लहसुन हमने डाल दिया था ऑलरेडी इसके अंदर, लेकिन जब भी कभी आप चिकन को तेल के अंदर थोड़ा सा भूनने के लिए उसे डालें तो एक चमचा ज़रूर, हालांकि वो कि अदरक लहसुन पिसा हुआ है, लेकिन ये एक स्मेल होती है, उस स्मेल को काट देता है, जिसको हमारे यहाँ हीक भी कहा जाता है, बेसैंत भी कहा जाता है, बेसांत भी कहते हैं इसको, वो ख़त्म हो जाती है। अदरक लहसुन थोड़ा सा डाल दीजिए, बस ज़्यादा नहीं, पिसा हुआ हो। वैसे तो खाली लहसुन ही डाल दें, उससे भी चली जाती है, लेकिन अगर दोनों ही डाल दें तो अदरक की क्या बात है जी। ये तकरीबन हल्का सा इसको हमने भुना है, आंच थोड़ी सी तेज़ की है, और मसाला डाल देते हैं, और उसके बाद फिर वक्फा हम लेते हैं। ये हमने मसाला जो तैयार किया था, उस मसाले को हम डाल रहे हैं। देखिए कैसे ज़बरदस्त मसाला बना हुआ, ओहो माशाल्लाह, बेहतरीन। ऐसे नहीं, इसको एक और तरीके से हम यानी डालना चाहिए, और उसके लिए दस्ताना पहनना चाहिए, दस्ताना पहनना चाहिए, और जल्दी पहनना चाहिए क्योंकि टाइम बहुत कम होता है। दस्ताना पहन लिया है। हर काम तेज़ रफ्तार, बर्क़ रफ्तार होना चाहिए। बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं मेरा कि आमिर अंकल कब आएंगे हमारे पास, बस आने वाले हैं। आस्तीन ऊपर की, और जनाब ये सारा मसाला इसमें चला गया, और ज़बरदस्त मसाला है ये, ओहो ये सारा का सारा मसाला इसमें शामिल हो गया है जनाब आली, बिल्कुल सफ़ा चट ब्लेंडर। और उसके बाद अब हम इस दस्ताने को उतार देते हैं। उतारने के बाद 1 मिनट के लिए चला लेते हैं। चिकन जिंजर हमारी तैयार हो रही है, और यहीं पर हम लेते हैं एक वक्फा। वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमें यकीन है कि आप सब लोग चिकन जिंजर देखने के लिए बेताब और बेकरार होंगे कि कैसी तैयार हो रही है। लिहाजा वक्फे के बाद मिलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।